Vivo Z1 Pro अनबॉक्सिंग मोबाइल में जो मैंने गिव अवे रखा था ईयरफोन्स का, उसके विनर, वुक चार्जर्स केबल के विनर, और साथ में जो लोग विनर नहीं होते हैं उससे भी मैं एक दूसरा गिफ्ट दूंगा। यानी कि आपको श्योर गिफ्ट मिलने के 100% जो है चांसेस है। कोई बात नहीं, जितने लोगों ने कमेंट किया मैं सबको जो है गिव अवे देना चाहता हूँ। समझ रहे ना मेरी बात, मैं सबको गिव अवे करूँगा। सिर्फ ये 5 ईयरफोन जीत जाएंगे तो कोई बात नहीं, बाकी को नहीं मिलेगा ऐसा नहीं है, उसको भी मैं गिफ्ट करने की कोशिश करूँगा। उसको कैसे गिफ्ट क्या मिलेगा, आपको गिफ्ट कैसे मिलेगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। और आज मैंने जो ये वीवो ईयरफोन जो है Z1 Pro की अनबॉक्सिंग में गिव अवे के लिए दिया था, तो मैं अभी जो है आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा जिन लोगों ने गिव अवेज में वो ईयरफोन जीते हैं वो कैसे जीते हैं। तो मैं उसका भी रिकॉर्डिंग अभी दिखाऊंगा आपके सामने, यहीं पर जो है गिव अवे विनर्स जो है पिक करूंगा। और जिन लोगों ने मोबाइल का टेम्पर्ड ग्लास वगैरह ऐसी चीज़ें जो है मांगी है गिव अवे में, उसको भी मैं कैसे ग्लास दूंगा तो उसकी भी जानकारी यहाँ मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो जो एंड तक जरूर देखना। पहले बात करते हैं वुक चार्जर। ये वीवो से पहले वुक चार्जर आया था, उसमें से मैंने लगभग 17-18 लोगों को जो है ईमेल कर दिया है। अगर आपने परफेक्ट और कंप्लीट एड्रेस दिया है तो अगले 2 या 3 दिन में आपका ये जो वुक चार्जर और केबल्स है जिसने जो भी जीता है गिफ्ट में मांगा है उनको कैसे मिलेगा। तो भाई मेरा एक DTDC में अकाउंट है, आपका ये चार्जर जो है DTDC कुरियर से शिफ्ट होगा क्योंकि मेरा उसमें अकाउंट है। हमारा जो है मंथली एक बिलिंग होता है साइकिल, जिसमें हम इतना कुरियर उसको देते हैं शिफ्ट करने के लिए, तो वो लोग उतना शिफ्ट करते हैं, उस रेट से मुझे मिलता है। तो वही मेरा पूरा जो है कुरियर हैंडल करते हैं। तो वुक चार्जर्स और केबल के मुझे लगभग 35 ईमेल्स किए गए थे, जिसका मैं आपको अभी एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। तो उस स्क्रीनशॉट में आप अपना नाम वगैरह जो भी है आप देख सकते हो। तो इसमें जितने भी विनर थे वुक चार्जर्स और केबल, ये सब उन्हीं लोगों की लिस्ट है जिसको मैंने मेल किया था। अगर आपने परफेक्ट एड्रेस भेजा है, कंप्लीट होगा, तो ही आपको जो ये गिफ्ट में सेंड करूंगा, क्योंकि मैं अभी बार बार दोबारा एड्रेस नहीं मांगूंगा। क्योंकि इससे पहले 3 गिवो में यही हुआ, बार बार मुझे हाउस नंबर, नेम, पिन कोड मांगना पड़ता था। कुछ लोगों ने तो मोबाइल नंबर तक नहीं दिया था। तो मैं इस बार ऐसा कुछ भी नहीं देखूंगा। मोबाइल नंबर, परफेक्ट एड्रेस होगा, कुरियर वाला बोलेगा कि ओके, तभी आपका जो है कुरियर शिफ्ट होगा, बाकी उसका कुरियर जो यहीं पर रुक जाएगा। तो उसके लिए आप एक बार दोबारा वुक चार्जर्स और केबल के लिए जो आपको ईमेल किया गया है ना, एक बार कन्फर्मली चेक कर लो कि क्या आपने पूरा एड्रेस भेज दिया है, मोबाइल नंबर, पिन कोड, एरिया, हाउस नेम, जैसा मैंने ईमेल में बताया क्या आपने वैसा भेज दिया है, तो ही आप कंफर्म बैठना। नहीं तो आप दोबारा मुझे ईमेल, एक बार लास्ट टाइम मैं आपको दे रहा हूँ, दोबारा से आप एक साथ कंप्लीटली एड्रेस भेज सकते हो। अगर आपने परफेक्ट भेज दिया है तो दूसरी बार ईमेल करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप निश्चिंत हो जाओ। आपका अगर पिन कोड DTDC में अवेलेबल होगा तो आपको कुरियर मिल जाएगा। अब बात करते हैं ग्लास विनर की। तो काफ़ी सारे लोगों ने 3 Pro, 5 Pro, F11 Pro जिसके भी ग्लास मांगे हैं उसको ग्लास मिल जाएगा, क्योंकि 2 महीने पहले जो मोबाइल लॉन्च हो चुका है उसके ग्लास अच्छी क्वालिटी के मार्केट में अवेलेबल है। तो उसके ग्लास का मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ कि मुझे 3 Pro का इतना ग्लास देना है, F11 का इसका इतना, Note 5 Pro का इतना। तो मैंने इसीलिए ग्लास विनर को अभी ईमेल नहीं किया है, सिर्फ वो केबल्स चार्जर को ईमेल किया है। क्योंकि मेरे पास अभी ग्लास जो है अभी नए मॉडल यानी कि K20 Pro, Realme X, Vivo Z1 Pro, इनके ग्लास जो है अभी आए नहीं है मार्केट में अच्छी क्वालिटी के। लोकल ग्लास आ चुके हैं 10 रुपये वाले। तो वो ग्लास मैं आपको गिव अवे नहीं करूँगा, फेक गिव अवे भी नहीं करूँगा, मैं अच्छी क्वालिटी के ही प्रोडक्ट दे रहा हूँ। वो चार्जर ले लो या ईयरफोन ले लो, मैंने उस दिन भी दिखाया था 100% ओरिजिनल MRP वाला जो है ईयरफोन से। तो मैं कोई डुप्लीकेट चार्जर्स या कुछ भी डुप्लीकेट जो है ईयरफोन्स या कुछ भी हो जाए मैं गिफ्ट नहीं करूंगा, क्योंकि ऐसे मार्केट में 100 रुपये में मिलते हैं आजकल। मैं आपको अगर वीडियो दिखाऊं मेरा व्हाट्सअप का तो आप दंग रह जाओगे। मेरे व्हाट्सअप में 58,000 यानी कि 58,000 फोटो है ऐसे ही प्रोडक्ट के, जिसमें ओरिजिनल प्रोडक्ट के फ़ोटो है, डुप्लीकेट के भी फ़ोटो है। तो मेरे पास सारी चीज़ें भी आती है कि कौन सी अच्छी है कौन सी नहीं है। तो मैं ये सारी मोबाइल एसेसरीज, सारे चार्जर के बारे में जानता हूँ, किसका मॉडल नंबर क्या है, सब चीज़ें मेरे पास जो है एक लिस्ट है। और मैं खुद अपने दिमाग में भी रखता हूँ कि कौन सा चार्जर कितना चार्ज करता है। तो ये सारी डिटेल मेरे पास होती है, और कौन सी ईयरफोन्स में कितनी अच्छी क्वालिटी मिलती है ये मैंने अपने एक्सपीरियंस से जो है सब कुछ सीखा है, और उस तरीके से मैं जो है याद रखता हूँ। तो ये हो गई वुक चार्जर्स केबल की। आपका ये अगले 3 दिन में यानी कि बुधवार रात तक आपको अगर ये वुक चार्जर्स और केबल जिसने मांगा था और मैंने बोला था कि मैं आपको दे दूंगा, आपको ईमेल मिल गई, आपने मुझे एड्रेस दे दिया, तो मैं बुधवार तक अगर आपका ये पार्सल शिप करके आपको अगर ईमेल नहीं करता हूं तो आप गुरुवार को एक बार मुझे कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। तो उन्हीं लोगों का जो है चार्जर्स गिव अवे जो है
निकल जाएगा। अगर मैं किसी को मान लीजिए बाई चांस मुझे ध्यान नहीं रहा और मैं भूल गया, तो आप मुझे कमेंट करके या फिर जो है उसी कमेंट में दोबारा ईमेल कर देना कि सर मुझे वो चार्जर या केबल देने के लिए बोला था आपने, तो मुझे अभी तक मिला क्यों नहीं। तो दूसरी बात, तो आप मुझे याद करवा दोगे तो मैं आपको जो है भेज दूंगा, दोबारा आपका एड्रेस वेड्रेस सब कुछ लेकर कंप्लीट करके भेज दूंगा। दूसरी बात, वुक के केबल्स मेरे पास 4-5 ही है, तो मैं 4-5 लोगों को वुक केबल दे रहा हूँ। बाकी लोगों को मैं जो है वीवो की अच्छी वाली वही सेम क्वालिटी वाली सेम जो है केबल्स जो है यहाँ पर वीवो की केबल से वही दे दूंगा। तो मैंने बोला था कि 4-5 वुक केबल है, बाकी वीवो की केबल है, तो सेम ओप्पो वीवो सेम आती है, उतनी मोटी 18 वोल्ट तक फास्ट चार्जिंग में सपोर्ट करेगी, माइक्रो यूएसबी केबल। तो 3-4 लोग जो पहले बताए थे उनको वुक केबल्स मिलेगी। उसके बाद जिन लोगों ने वुक केबल्स मांगी उसको मैं वीवो का केबल्स जो है दे रहा हूँ। तो इस चीज़ को याद रखना, उसको मैं वीवो का केबल्स भेज दूंगा। तो वीवो और ओप्पो दोनों सेम है, दोनों वो वैसी मोटी पिन वाली मोटा वायर वाली सेम है केबल, कोई वो प्रॉब्लम नहीं है, सेम साइज सब कुछ सेम है। बस थोड़ा सा वुक पिन जो है ग्रीन कलर का अंदर प्लास्टिक आता है, यहाँ पर ग्रे कलर का आता है, कोई दूसरा डिफरेंस नहीं है। ओप्पो वीवो दोनों चाइनीज़ ब्रांड ही है, तो उनके लगभग प्रोडक्ट जो है आपको काफ़ी सारे एसेसरीज वगैरह लगभग सेम मिलते हैं, हार्डवेयर वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें। अब बात करते हैं वीवो ईयरफोन्स की। तो मैं आपको अभी लैपटॉप के अंदर लाइव जो है सिलेक्ट करूँगा, कितने विनर्स जो है उसमें सिलेक्ट होते हैं। तो 5 विनर्स में सिलेक्ट करूँगा, नहीं मैं 5 नहीं 2 विनर और सिलेक्ट करूँगा, क्योंकि मैंने बोला था सिर्फ 5 ईयरफोन दूंगा, नहीं मैं 7 ईयरफोन गिफ्ट करूँगा। मैं 2 अपनी ओर से एक्स्ट्रा दे रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मुझे ये ईयरफोन जो है गिफ्ट में मांगा था, तो मैं 2 और ईयरफोन अपनी ओर से गिफ्ट में लगा रहा हूँ, 5 की जगह 7। तो चलिए मैं अभी आपको लैपटॉप का जो स्क्रीन वगैरह दिखाता हूँ, आप कैमरे में देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं रेंडमली पिक करूँगा यहाँ से विनर। तो आप इस चीज़ को जो है नोट कर लेना कि मैं यहाँ से आपके सामने ही जो है पिक कर रहा हूँ, ताकि किसी को ये ना लगे कि भाई मुझे गिफ्ट नहीं किया, आपने किसी को दे दिया। तो आपके सामने ही जो यहाँ पर मैं रेंडमली जो है पिक कर रहा हूँ। चलिए वीवो अनबॉक्सिंग वीडियो आ गए, मैंने लिंक कॉपी किया, यहाँ पर कमेंट पिकर के अंदर डाल रहा हूँ, लोड कमेंट कर रहा हूँ, देखते हैं कितनी कमेंट जो यहाँ पर लोड हो रही है। 216 कमेंट हमें देखिए मिल गई है, यूनिक कमेंट। यहाँ से मैं जो रेंडमली पिक कर रहा हूँ, 5 विनर और 2 विनर एक्स्ट्रा सिलेक्ट करूँगा। तो चलिए पहले विनर की ओर चलते हैं। तो सोनिया कंसवाल करके ये पहला जो ईयरफोन जीत चुके हैं, आपका मुझे यहाँ पर ईमेल आईडी मिल चुका है। तो आप अपना मोबाइल नंबर प्लीज़ यहाँ पर मत डालो, ताकि काफ़ी लोगों को मिलता है। तो चलिए मैं आपको ईमेल करूँगा, आप मुझे रिप्लाई में एड्रेस भेज देना। उसके बाद दूसरे विनर है हमारे, मैं खुद चलिए कोई बात नहीं, हम तीसरे वो भी में चलिए BS एंटरप्राइज करके हमारे विनर हो चुके हैं। उसको भी मैं जो यहाँ पर एक कमेंट करूँगा, इसी कमेंट के अंदर आप मुझे ईमेल आईडी दे देना, मैं आपको रिप्लाई करूँगा, एड्रेस भेज देना। उसके बाद YNF लूसी करके है, YFN लूसी करके है, तो आप भी मुझे जो अपना ईमेल आईडी भेज देना, मैं आपको उसी कमेंट में जो रिप्लाई कर रहा हूँ। उसके बाद राहुल अहिवार करके है, मैं उसको भी जो यहाँ पर ईयरफोन जो गिफ्ट कर रहा हूँ, तो आप मुझे ईमेल आईडी बता देना, मैं आपको कमेंट कर रहा हूँ। उसके बाद अगर बात करें ओम मेहता, तो ओम मेहता जी आप भी जो है यहाँ पर ईयरफोन जीत चुके हैं। तो आपको ये दोबारा गिफ्ट पाने का कैसी खुशी लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना, क्योंकि इस भाई साहब को एक बार 18 वोल्ट चार्जर जो गिफ्ट में लग चुका था, लेकिन दोबारा जो है कमेंट में आ चुके हैं। तो उसके बाद अगर बात करें, मैं खुद जिष्णु विजय करके है, तो इन लोगों को इसको भी जो एक ईयरफोन दिया जा रहा है गिफ्ट में, मैं आपको कमेंट करूँगा, प्लीज़ आप मुझे जो ईमेल आईडी प्रोवाइड कर देना। फिर सेवरा तर्पण करके, इसको भी मैं जो ईमेल आईडी दे रहा हूँ, आप सेवरा तर्पण जी आपने मुझे ईमेल आईडी दे दिया है, तो कोई बात नहीं, मैं आपको जो है कमेंट कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप मुझे जो है रिप्लाई कर देना, मैं आपको भी ईयरफोन भेज रहा हूँ। आपको मैं कमेंट करके दोबारा आपसे जो एक ईमेल आईडी मांगूंगा, आप उसी कमेंट में मुझे रिप्लाई कर देना ईमेल आईडी का। तो आप ईमेल आईडी बता देना, मैं आपको रिप्लाई करूँगा, आप एड्रेस भेज देना। ये 7 विनर हो चुके हैं, लेकिन उसके अलावा भी मैं और विनर जो है अनाउंस करूँगा, अभी बस थोड़ा देर रुक जाओ। जिन लोगों को ये ईयरफोन नहीं मिला है उनको क्या करना है, उसको मैं दूसरा ईयरफोन गिफ्ट करूँगा, वो कैसे मिलेगा, तो बस 2 मिनट रुक जाओ, क्योंकि काफ़ी सारे लोग होते हैं ना कमेंट्स में, जब भी आप विनर अनाउंसमेंट करो, यानी कि आखिरी विनर जो घोषित होता है, बाकी ऑडियंस जो छोड़कर भाग जाती है। तो ऐसा मत करो, मैं आपको भी गिफ्ट दूंगा, वो टेंशन मत लो। तो चलिए हमारे ये 7 विनर हो चुके हैं। तो चलिए हमारे जो ये 7 विनर हो चुके हैं उसको मैं यहाँ पर गिफ्ट दे रहा हूँ। अब हम बात करेंगे जो लोग यहाँ पर विनर नहीं हुए लेकिन उन लोगों ने कमेंट किया, तो मैं उसको क्या ईयरफोन गिफ्ट करूँगा। तो ये सैमसंग का ईयरफोन है, अभी मैंने आपको टेबल पर दिखाया, साइड में ही पड़ा था, वही ईयरफोन जो मैं आपको गिफ्ट करूँगा 10 से 12 लोगों को। तो आप प्लीज़ मुझे उसी कमेंट के अंदर जो है बता देना, या फिर यहाँ पर उसी कमेंट के अंदर जाकर रिप्लाई कर देना कि
में जो है लकी ड्रॉ में विनर नहीं हुए Z1 Pro अनबॉक्सिंग वीडियो में जाना, वहीं पर वो अपनी ही कमेंट में बता देना। दूसरे नए यूज़र्स, नए व्यूअर्स को मैं ये जो ईयरफोन नहीं दूंगा, नए कमेंट्स वालों को ये ईयरफोन नहीं मिलेगा क्योंकि उसने पार्टिसिपेट नहीं किया। जिन लोगों ने वीवो ये ईयरफोन में पार्टिसिपेट किया उसको अगर ये लकी ड्रॉ में विजेता नहीं बने तो मैं सिर्फ उसी को ये जो है ईयरफोन गिव अवे करूँगा। ये चीज़ याद रखना। नए यूज़र को आपको नए गिव अवे वीडियो आएगा तभी आपको जो है प्रोडक्ट मांगना है। तो जो पुराने व्यूअर्स थे उसको 10 और मैं व्यूअर्स जो है पिक कर रहा हूँ कमेंट में वहीं पर, तो मैं उसको भी जो है कमेंट करने की कोशिश करूंगा। 1 बाय 1 2-3 दिन में रिप्लाई करूंगा। ईमेल आईडी दे देना। मैं आपको ये सैमसंग का ईयरफोन, ये बहुत ही रनिंग आइटम है। ये मार्केट में इंडिया में बहुत ही सबसे ज़्यादा सेल होने वाला ईयरफोन है। अगर ये ईयरफोन आपको चाहिए तो आप मुझे ज़रूर से बता देना। नॉर्मल ईयरफोन है, हैवी बेस आउटपुट नहीं है, लेकिन साउंड आउटपुट काफ़ी अच्छा है। इस सैमसंग की एक ग्रांड और उसके बाद जे सीरीज, एम सीरीज, तो काफ़ी सारी सीरीज में ईयरफोन आ चुका है। लगभग 5-7 साल से जो है ईयरफोन सैमसंग जो है सभी अपने जो है मोबाइल के साथ, काफ़ी सारे मोबाइल के साथ दे रहा है। तो बहुत ही फेमस जो है ईयरफोन है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। तो मैं ये गिफ्ट कर रहा हूँ। अगर वीडियो बताने में कोई भी गलती हुई हो या कुछ भी हुआ हो तो उसके लिए मैं सॉरी, क्योंकि मैं आज बाहर से आया हूँ, बहुत देर हो गई मुझे वीडियो बनाने में। तो एडिटिंग करना है तो बहुत टाइम और भी निकल जाएगा। अगर कोई गलती या कोई भी चीज़ मिस्टेक हो गई हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना। ये ईयरफोन गिफ्ट में जिन लोगों को नहीं मिला वो एक बार कमेंट कर देना। अगर ये सैमसंग का चाहिए तो मैं आपको फ़ोटो दिखा दिया हूँ, तो उस हिसाब से आपको जो वही ईयरफोन भी दे दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो Realme 3i भी जो मेरे पास आ चुका है। तो मैं उसकी जो अनबॉक्सिंग तक नहीं दे पाया क्योंकि 2 दिन से मैं भी बाहर हूँ। ये 3i आ चुका है। मैं इसमें कैमरा टेस्ट जो है स्टार्ट हो रही है, तो कल शायद इसकी कैमरा टेस्ट या फिर Realme 3 Pro के साथ जो Vivo Z1 Pro की कंपेरिजन आएगी तो वो वीडियो भी आप देख लेना। देखिए जितने भी मेरे विनर मैंने पिक किए हैं ना, मैंने एक भी विनर को ये नहीं कहा कि मेरी चैनल सब्सक्राइब करो। अगर आपको मेरे चैनल्स में वीडियोस मेरे अच्छे लगते हो तो आप सब्सक्राइब करो। मैं यहाँ पर ऐसे ही जो है अपने सब्सक्राइबर दिखावे के लिए बढ़ाना नहीं चाहता। अगर मैं चाहता तो सबको बोल सकता हूँ कि जो भी सब्सक्राइब करेगा मैं उसी को गिफ्ट दूंगा, तो ऐसा नहीं है। मेरा कोई रूल नहीं है, आपकी मर्जी है। आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करिए, कोई बात नहीं। आप मेरे लिए अगर सिर्फ सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियोज़ ही देखते हो, तो भी मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मेरा ये फैमिली जो आप बहुत ही बड़ा जो दिन ब दिन हो रहा है, अभी 5,000 के करीब करीब पहुंच जाएगा, जैसे 10,000 तक पहुंच जाएगा। मैं बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट, बहुत ही अच्छा जो अनाउंसमेंट करूंगा, या फिर हो सकेगा तो मैं मोबाइल भी जो है 10,000 मेरे सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के उस टाइम जो है गिव अवे करूँगा। तो मैं आपसे एक पोल में पूछूंगा, आप मुझे बता देना मोबाइल गिव अवे करूँ या फिर कुछ और चीज़। तो 10,000 जैसे ही कंप्लीट हो गए तो उस टाइम में करूँगा। लेकिन मेरे कोई रूल नहीं है कि आपने सब्सक्राइब किया तभी मैं आपको चैनल ये जो है चीज़ मैं आपको दूंगा गिफ्ट। तो ऐसा कोई मेरा रूल नहीं है, इस चीज़ को याद रखना। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, आपकी मर्जी। मैं यहाँ पर ज़बरदस्ती किसी को सब्सक्राइबर नहीं बना रहा हूँ या फिर ज़बरदस्ती किसी को लालच नहीं दे रहा हूँ कि भाई ये वीवो ले लो ईयरफोन, सब्सक्राइब करो, उसके बाद कमेंट करो, लाइक करो, तभी मैं दूंगा। तो मैं ऐसी किसी को लालच नहीं दे रहा हूँ, इस चीज़ को याद रखना। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करो, नहीं तो कोई बात नहीं, कमेंट करो। अगर आप लकी साबित हुए तो ये गिफ्ट आपका, कोई बात नहीं। मुझे ऐसा कोई नहीं है कि भाई आप सब्सक्राइब करना ही ज़रूरी है, तो कोई बात नहीं। तो चलिए आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।